दोस्तों क्या होगा अगर 2023 में बनी और 1960 में बनी निहाई को हाइड्रोलिक प्रेस के नीचे रख देंगे। ये तो आप सभी जानते हैं कि हाइड्रोलिक प्रेस कितना पावरफुल होता है, लेकिन 2023 और 1960 में बनी निहाई में कौन सी हाइड्रोलिक प्रेस के नीचे टिक पाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले 2023 में बनी निहाई को हाइड्रोलिक प्रेस के नीचे रखते हैं तो 100 टन वजन पड़ते ही पूरी तरह से टूट जाता है। चलिए अब 1960 में बनी निहाई को हाइड्रोलिक प्रेस के नीचे रखते हैं। उससे पहले अभी सच्चे भारतीय हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर दें। तो दोस्तों 150 टन वजन पड़ने के बाद भी पुरानी निहाई का कुछ नहीं हुआ।